हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब। तो आज हम करेंगे साउंड ऑफ वोवल्स ए। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था वोवल्स होते कितने हैं। तो कितने बताए थे? 5 जो स्पेशल वर्ड्स होते हैं हमारे, जैसे ए, ई, आई, ओ, यू, उनको क्या कहते हैं हम? वोवल्स। अब है एच ए टी, हैट। B-A-T, bat. C-A-T, cat. नेक्स्ट है हमारा V-A-N, van. F-A-N, fan. P-A-N, pan. नेक्स्ट है हमारा C-A-P, cap. T-A-P, tap. B-A-G, bag. अब नेक्स्ट है हमारा R-A-T, rat. A rat. M-A-T, mat. A mat. J-A-R, jar. A jar. C-A-R, car. A car. नेक्स्ट है हमारा C-A-N, can. A can. P-A-N, pan. A pan. नेक्स्ट है हमारा H-A-T, hat. A hat. B-A-L-L, ball. A ball. चलो कुछ और वर्ड्स है मेरे पास, इनको और देखते हैं। B-A-T, bat. C-A-N, can. B-A-D, bat. C-A-P, cap. C-A-T, cat. P-A-N, pan. D-A-D, dad. T-A-P, tap. H-A-T, hat. M-A-N, man. M-A-D, mad. L-A-P, lap. M-A-T, mat. F-A-N, fan. S-A-D, sad. M-A-P, map. थैंक यू बच्चों। और अच्छी वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।